really. So in this video I'm gonna show you how to do handstand. Without wasting your time, let's get started the video. The most important thing is that to make your body balance on your hand. How? Look, suppose you are standing on your feet. How are you balancing your body? Why are you not falling forward and backward? How? How are you running? How are you moving? But the principle working here. Look, you are using your fingers and you are using your ankles. You are using your forward side and you are using your backward side. From falling backward and forward, you are protecting yourself from falling forward and backward. You are using your fingers and you are using your ankles. In the handstand case, we have to use our fingers and we have to use this side to make our body balance so that we could not fall forward and backward. That's it. This is our first step. In the first step, we have to do frog pose like this. How to do it? So guys, put your hands between your legs and bend your elbows and put your knees on your elbows like this. And then remove your legs slowly and hold it as much as you can and focus on your fingertips and your backward side of your hand, and it will make connection with mind and finding balance so that you can learn how to make balance on your hands. It will make connection with your mind and how to make balance, how to balance your body. You have to do this 3 times, 15 second hold. In the second step, you have to find a ball, and in this step, you have to just put your hands away from the ball. You don't have to wide your hand. You have to put your hand with this gap, okay, with your shoulder gaps, like this and like this. So you have to putting your hands away from the ball, okay? You have to just kick, and you have to always, your legs always must be touch on your ball, okay? Like this. हर बार आपकी जो टांग है वो आपके बॉल पर टच होनी चाहिए, ठीक है? और आपको सिर्फ अपनी एक लेग को ही मतलब किक करना है, आपको दोनों लेग का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जैसे मैंने किया है अपनी किकिंग लेग को यूज़ किया है, और हर बार आपकी जो लेग है आपके बॉल पर टच होनी चाहिए। ये आपका सेकंड स्टेप है। आपको क्या करना है, आपको जस्ट टच करना सीखना है अपनी लेग पर, वो भी वन लेग का यूज़ करना है, ठीक है? अगर उसको किक करना है और अपनी दीवार पर टच करना है, और इसको 10 टाइम्स करना है, और उसको डेली करना है, रोज प्रैक्टिस करनी है। तो हम चलते हैं अपने स्टेप 3 की तरफ। गाइस, आपने स्टेप 2 में क्या किया था? आपने बॉल फाइंड करी थी, अपने हैंड पुट किए थे अवे फ्रॉम द बॉल, आपने किक किया था अपनी किकिंग लेग से, ओनली वन लेग का यूज करके आपने किक किया था, और आपने अपने लेगों को टच करना सीखा है बॉल के सारे, ओके? अब आपको स्टेप 3 में क्या करना है, आपको अपने हैंड पुट करने हैं अवे फ्रॉम द बॉल, एंड योर गैप विल बी ऑफ योर शोल्डर, ओके? सो नाउ यू हैव टू पुट योर हैंड अवे फ्रॉम द बॉल। इन द 3rd स्टेप यू हैव टू किक ऑन योर वन लेग on of your kicking legs like this, and you have to hold it for 30 seconds, as much as you can hold. So you have to do this 10 times. But to do, again I'm telling you, away from the ball of your hands, and then kick like this. Only you have to use your one leg to kick, and then touch your leg to the ball and hold it. Make sure your elbows should be straight. Just put your hands away from the ball and kick, and then hold for 10 times, sorry, for 30 seconds, and your elbows must be straight. Just you have to hold it with your one leg, and as well you have to focus on your fingertips. जैसे कि मैं आपको फर्स्ट में बताया था कि आपको बॉडी बैलेंस करने के लिए फीट के इस हिस्से और इस हिस्से की जरूरत पड़ती है तो बॉडी बैलेंस करने के लिए। लेकिन जब आपको हैंडस्टैंड करना होता है, आपको फिंगर टिप्स को और किस चीज़ पर ध्यान देना होता है। तो स्टेप 3 में जब आप हैंडस्टैंड को होल्ड कर रहे हो वन लेग को टच करके बॉल के साथ, तो आपको साथ ही साथ आपको अपनी फिंगर टिप्स आपकी इस साइड पर फोकस करना है। अगर आप फॉरवर्ड कर रहे हैं तो आपकी फिंगर टिप्स जो होती है वो
वो आपको बचाएगी ठीक है आगे गिरने से, और अगर आप पीछे गिर रहे हैं तो अभी दिस साइड आपको बचाएगी पीछे गिरने से ठीक है। तो आपको साथ ही साथ अपने फिंगर टिप पर भी फोकस करना है और होल्ड रखना है इसको, वन लैग को टच करे रखे ठीक है। तो ये आपको अपने स्टेप थर्ड में इतना क्लियर कर लेना है। सो आप चलते हैं अपने स्टेप फोर्थ की तरफ। सो गाइज स्टेप फोर्थ में आपको क्या करना है, आपको हैंड स्टैंड ट्राई करना है विदाउट ऑफ द बॉल ठीक है। मैं बताता हूँ क्या करना है गाइज, आपको एक स्क्वायर टाइप कोई भी कपड़ा लेना है, उसके बाद विदाउट ऑफ द बॉल करना है आपको ये सब ठीक है। आपको एक हैंड रखना है इधर, एक हैंड रखना है इस कोने पे ठीक है। उसके बाद ठीक है, अब आपको क्या करना है, जैसे कि आपने स्टेप सेकंड और स्टेप थर्ड में आपने किक किया था अपनी लेग को ठीक है, उसी हिसाब से आपको अपनी लेग को किक करना है। और साथ ही साथ जब आप किक करोगे इस तरह से, तो आपको रिपीटली 1 टाइम 2 टाइम 3 टाइम्स ऐसे आपको किक करते रहना है ठीक है। और आपके हैंड जो होंगे वो एक इस कोने पर होगा और एक इस कोने पर होगा ठीक है। पर आपके जो हैंड्स होंगे वैसे फिंगर खुली रहेंगी, बंद ना रहे, खुली रहनी चाहिए ठीक है, क्योंकि हम आगे इसका यूज़ करने वाले फिंगर्स पर ठीक है। एक हैंड यहाँ रखना है, एक हैंड यहाँ रखना है, उसके बाद आपको यहाँ से किक करना है ऐसे ठीक है, ऐसे किक करना है। और साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको मैं ऐसे क्यों करवा रहा हूँ, इस तरह से क्यों नहीं करवा रहा, इस तरह से क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि जो आपका ये वाला हैंड है वो आपको बचाएगा आपको आगे गिरने से, और ये वाला जो हैंड है आपको बचाएगा पीछे गिरने से। आपको इन दोनों हैंड का कॉम्बिनेशन का यूज़ करना है आपको बैलेंस करने के लिए अपनी बॉडी को ठीक है। तो देखना आप कि मैं कैसे अपनी बॉडी को बैलेंस कर रहा हूँ ठीक है। मेरा ये वाला हाथ और मेरा ये वाला हाथ मेरी बॉडी को क्या करेगा, बैलेंस करेगा, ये प्रोटेक्ट करेगा फ्रॉम फॉलिंग फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड लाइक दिस। तो आपको क्या करना है, जब आप स्टेप फर्स्ट स्टेप सेकंड स्टेप थर्ड क्लियर कर लोगे, स्टेप फोर्थ में आपको मैंने बताया कि आपको एक हैंड यहाँ रखना है, एक हैंड रखना है, और विदाउट ऑफ द बॉल ट्राई करना है, और इसको जितना हो सके उतनी बार ट्राई करना है। और जब आपको किक करना है ऐसे, तो आपको होल्ड करने की ट्राई करना है ना, आपको थोड़े हैंड अपने टाइट रखने हैं, स्ट्रॉन्ग रखने हैं, ढीले नहीं रखने, ताकि ऐसे हो जाए बैंड हो जाए ठीक है। एक हैंड यहाँ एक हैंड इधर, तो आपको किक करना है और होल्ड रखना है, और अपने फिंगर टिप्स पे भी ध्यान देना है। तो ये फिंगर टिप्स आपको क्या ध्यान देगी कि क्या मदद करने वाली है, अगर आप आगे गिर रहे हो तो आप आगे बैलेंस कर सकते हैं, अगर पीछे गिर रहे हैं तो बैलेंस पीछे बैलेंस करते हैं, पीछे बैलेंस कर सकते हैं। तो आपको इसको 10 टाइम्स करना है, रेगुलर प्रैक्टिस करनी है, और इससे क्या होगा आपका माइंड सेट हो जाएगा, आपको बैलेंस करना आ जाएगा थोड़ा थोड़ा करके ठीक है। तो स्टेप फोर्थ में हमने जस्ट सीखा कि अपने विदाउट ऑफ द बॉल कोई कपड़ा लेकर के इस कोने पर इसको कोने पर अपने हाथ रखने हैं, उसके बाद अपने किक करना है, हैंड स्टैंड होल्ड करने की ट्राई करनी है, कोई नहीं होल्ड नहीं होता कोई बात नहीं, रोज प्रैक्टिस करनी है, अपने इन फिंगर टिप्स पर ध्यान देना है बहुत ज़्यादा ठीक है, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा मेन चीज़ है जो आपको बैलेंस बॉडी को बैलेंस करने के लिए मदद करेगी हैंड स्टैंड में ठीक है। सो अब हम चलते हैं स्टेप फिफ्थ की तरफ। तो अभी क्या है, अभी आपके हाथों में स्ट्रेंथ आ चुकी है, आपके शोल्डर में, आपके एल्बो में, आपके रिस्ट में स्ट्रेंथ आ चुकी है अच्छे से ओके। अब आप कैपेबल हो सकते हैं हैंड स्टैंड को ट्राई करने के लिए विदाउट ऑफ द बॉल ठीक है। आपको सारी टेक्निक्स का यूज करते हुए आपको हैंड स्टैंड ट्राई करना है ठीक है। हर चीज़ों पर ध्यान देना है आपको, फिंगर टिप्स पर ध्यान देना है आपको, इस चीज़ पर ध्यान देना है ठीक है, अपने अपनी एल्बो पर ध्यान देना है कि एल्बो जो है बैंड नहीं होनी चाहिए, स्ट्रेट रहनी चाहिए, और जो हैंड के बीच में गैप है वो इतना नहीं होना चाहिए, ज़्यादा वाइड नहीं होना चाहिए, इतना होना चाहिए ठीक है, शोल्डर के हिसाब से होना चाहिए ठीक है। आप देख लेना जैसा भी आपको कंफर्टेबल लगता है। आपको सिर्फ वन लेग का यूज़ करना है, जो आपकी किक लेग है उसको सिर्फ यूज़ करना है आपको हैंड स्टैंड को हैंड बैलेंस करने के लिए ठीक है। आपको कोई भी मैट लेना जिससे आपको सेफ्टी बनी रहे या कोई चोट ना लगे ठीक है। आपको ट्राई करना है ऐसे किक करना है, जब आपने फर्स्ट सेकंड स्टेप में किया था किक करना है फिर ऐसे बैलेंस करना है। आपको साथ ही साथ अपने इन फिंगर टिप्स पे भी ध्यान देना है बैलेंस करने के लिए पूरी को ठीक है। तो ऐसे आपको ट्राई करना है ठीक है। ये चीज़ जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे फिंगर टिप्स के अभी हिल रहे हैं, तो ये जो होता है मेरी बैलेंस कर रही है पूरी को ठीक है। तो इसका आपको यूज़ करना है बैलेंस करने के लिए, आपको ये रोज़ ट्राई करना है, और प्रैक्टिस करते करते आपको फिर क्या करना है ऐसे करना है, मतलब जैसे आपने वन लेग किक किया साथ ही साथ आपने अपने सेकंड लेग को भी उठा दिया उसके साथ ही जैसे लेग डिस्क ठीक है। इस तरह से आपको क्या करना है प्रैक्टिस करनी है रोज की रोज ठीक है। पहले आपको बॉल के साथ ट्राई करना है, उसके बाद आपको बिना विदाउट ऑफ द बॉल करना है, रोज प्रैक्टिस करोगे इजीली हो जाएगा ठीक है। सो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना,
और आप चाहते हैं कि ऐसे ही मैं वीडियोस आपके लिए लाता रहूं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड वन लाइक फॉर माय मोटिवेशन। ओके, थैंक यू सो मच गाइस।